दोस्तों, छींक तो कभी भी किसी को कहीं पर भी आ सकती है, लेकिन क्या आप छींक से जुड़ा ये फैक्ट जानते हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ? अगर हाँ, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति छींकता है तो हमारे हार्ट मिली सेकेंड के लिए पंप करना बंद हो जाता है, मतलब हम एक तरीके से मर जाते हैं। क्या आप इस फैक्ट के बारे में जानते थे? अगर हाँ, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो और ये फैक्ट पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।